चैनल में। और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं, मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है एंजल यूट्यूब शो। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक करना, 80,000 तक पहुंचा भी देना, शेयर करना और सब्सक्राइब भी कर देना। और वो बेल होती है, बेल भी बजा देना, क्योंकि जब मेरी अच्छी वीडियोस आए आपके भी मोबाइल की घंटी बज जाए। तो आइए हम देखते हैं दोस्तों। आजकल हम बहुत देखते हैं कि जो सेफ्टी रूल्स होते हैं उनको कोई फॉलो नहीं कर रहा है। वो तो सोचते हैं चलो वही सेफ्टी रूल्स क्या है। तो आज हम आपको ये दिखाएंगे सेफ्टी रूल्स हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंट होते हैं, पर जो यूज़ नहीं करते उनके लिए वो डेंजरस बनते चले जाते हैं। तो जैसे हम हमेशा देखते हैं कि एक्सीडेंट्स होते हैं और मतलब होता रहता है। तो आज हम बताएंगे कि सेफ्टी रूल्स हमारे लिए कितने इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आज मैं आपको बताती हूँ। नंबर 1, नेवर जंप अ रेड लाइट, वी शुड वेट फॉर ग्रीन लाइट। हमें कभी भी जो लाल बत्ती होती है उस पर जंप नहीं करना चाहिए, उस पर रोड क्रॉस नहीं करनी चाहिए। हमेशा हमें ग्रीन लाइट को यूज़ करना चाहिए जाने के लिए। नंबर 2, नेवर प्ले ऑन रोड, इट्स हार्मफुल फॉर अस। हमें कभी भी सड़क पे खेलना नहीं चाहिए, वॉक नहीं करना चाहिए। और फुटपाथ हमें यूज़ करना चाहिए ज़्यादातर, क्योंकि वो पेडेस्ट्रियन वॉक होता है, फुट ओवर ब्रिज। और अभी करना नहीं चाहिए क्योंकि वो हमारे लिए बहुत हार्मफुल है। नंबर 3, ऑलवेज यूज जेब्रा। और नंबर 3, ऑलवेज यूज जेब्रा लाइन टू क्रॉस दी रोड। आजकल हम बहुत देखते हैं कि कोई तो चलता ही नहीं है जेब्रा क्रॉसिंग में, तो ये गलत है। क्योंकि जेब्रा क्रॉसिंग किसी ने हमारे लिए सेफ्टी के लिए बनाई है कि आपको जेब्रा क्रॉसिंग में चलना है। रोड पे चलोगे तो हार्मफुल है आपके लिए, बहुत हार्मफुल। और जेब्रा क्रॉसिंग को यूज़ करते करते आपको पहले राइट देखना होता है, फिर लेफ्ट देखना होता है, फिर राइट देखना होता है, तभी आपको जो रोड होती है वो क्रॉस करनी होती है। नंबर 4, यूज ऑलवेज फुट ओवर ब्रिज टू क्रॉस दी रोड। आजकल हम बहुत देखते हैं कि जो बिजी रोड होती है उसको हम बिना अनजाने में ही यूज़ कर लेते हैं और उसमें हमारा एक्सीडेंट हो जाता है। तो जो फुट ओवर ब्रिज होता है हमारा, तो वो पेडेस्ट्रियन वॉक के लिए होता है। उसमें चाहे मेहनत लगे या ना लगे, पर वो हमारी सेफ्टी के लिए है। इट इज़ फॉर अवर सेफ्टी। नंबर 5, नेवर टॉक ऑन मोबाइल, अवॉइड फास्ट म्यूजिक इन कार एंड यूज सेफ्टी बेल्ट वाइल ड्राइविंग। देखिए आजकल बहुत देखते हैं कि हमें मोबाइल में बात करते हैं, लाउड म्यूजिक चलाते रहते हैं, सीट बेल्ट नहीं पहनते, तो ये गलत है। इट इज़ रॉन्ग फॉर अस। हमें कभी भी मोबाइल पे बात नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर हम मोबाइल पे अपना ध्यान दे देंगे तो हमारा कैब पे ध्यान नहीं जाएगा, कार पे ध्यान नहीं जाएगा अपना, कार पे, है ना। और जैसे मैंने भी कही म्यूजिक कार में बहुत लाउड है, नहीं, वो हमारी प्रॉब्लम बन जाएगी है। और सीट बेल्ट हम हमेशा देखते हैं कोई सीट बेल्ट नहीं लगाता, तो लगाइए, क्योंकि कभी भी ब्रेक लग सकता है, किसी से भी जो गाड़ी चला रहा है उससे ब्रेक लग सकता है और आपको चोट हो सकती है, चोट लग सकती है आपको, आपके लिए वो हार्मफुल है। नंबर 6, अवॉइड फास्ट ड्राइविंग, फॉलो सेफ्टी रूल। आजकल बहुत देखते हैं बाइक्स कार बहुत फास्ट चलती चली जाती है, तो ये गलत है अपने लिए। इट इज़ सो रॉन्ग फॉर अस। और आजकल हम देखते भी हैं कुछ लोग तो रेड लाइट पे चले जाते हैं, तो इनको पुलिस अंडर अरेस्ट कर लेती है। नंबर 5, ऑलवेज हैव नीडी पीपल फॉर क्रॉसिंग रोड। आजकल हम बहुत देखते हैं कि एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, तो कुछ लोगों को लगता है अरे नीडी पीपल है, चलो छोड़ो, हमें तो अपनी जान बचानी। नो, आप अपनी भी जान बचाइए, उनकी भी जान बचाइए, और ऐसा होना चाहिए। तो ये जो पूरी दुनिया है वो इसी से ही तो ठीक होएगी। आजकल हम इतने देख रहे हैं कि एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, ऐसा ही नहीं होता, तो ऐसा नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स। यू आर गुड, यू आर नॉट बैड, गुड, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और 80,000 तक पहुँचाते हैं, इसे शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी करें और बेल भी दबाएं, तो जब हमारी अच्छी अच्छी वीडियोज़ आए आपके भी मोबाइल की घंटी बज जाए। बाय।